हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, जो कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का जो है महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम, देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। द इलेक्शन कमीशन हैज स्टार्ट इशू यूजिंग टू टेम्पर प्रूफ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनरी टू इंश्योर अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन। Each machine has to name the symbol of candidate in the constituency. What electronic voting machines here, EVMs, can be accommodate a maximum 16 candidate. But if the number exceed of 16, then more than one EVM may be used. If the number of candidates is very large, the wallet paper may be used. The voter has to press the appreciate button to the vote for the candidate of his or her choose. As soon as the button is pressed, the machine is automatically switched off. Then comes the return of the next voter. The machine is easily to operate, and with that, this is a use of the wallet paper and wallet box is there done away with. When the machine used to the counting of the vote become a more convenient and a fast. The EVM were used in all the seven Lok Sabha constituency in Delhi in 1999, and the later in all the state assembly constituency in the 2004 generally election. EBS is very used over to the country for the Lok Sabha election. Here show the electronic voting machine. The sealed ballot box or EVM are shifting in a tight secret to be a counting center. A counting takes place under to the supervision of the returning officer and his the presence of candidate and their agent. If there is any doubt about the validity of the otherwise of a vote, decision of returning officer is a final. As soon as a counting over to the candidate is squaring to the maximum number of vote is declared, elected or returning by the is a returning officer. The next poll. If at the time of polling both captured by some anti-social element, then election commission may be ordered holding of the re-poll in either to the entire constituency or particular is both. The next stage is the countermeasuring of election. If a dual nominated candidate belonging to the recognized party die at any time after the last date of nomination and before the commencement of polling, the election commission order to the countermeasures to election. This is not just a postponement of polling. The entire election process beginning from to the nomination in the initiated afresh in a constant electronic voting machine. देखिए EVMs, EVM के बारे में जानना अति रोचक होगा कि EVM जो है कैसे आया और इसका क्या प्रावधान है और इससे हमें क्या जो है सुविधाएं मिल रही है। कहते हैं चुनाव आयोग ने स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित कराने के लिए जो है छेड़छाड़ से मुक्त इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग किया है। प्रत्येक मशीन में एक क्षेत्र से सभी उम्मीदवारों के नाम और चुनाव चिन्ह होते हैं और एक मशीन में अधिकतम 16 उम्मीदवार के नाम आ सकते हैं, यानी एक मशीन में केवल 16 उम्मीदवार के नाम ही आते हैं। यदि संख्या जो है 16 से अधिक हो जाए बढ़ जाए तो एक से अधिक मशीन का उपयोग किया जा सकता है। यदि उम्मीदवारों की संख्या बहुत अधिक हो तो जो है मत पत्र द्वारा प्रयोग किया जा सकता है। मतदान को अपनी पसंद के उम्मीदवार को मत देने के लिए उचित बटन दबाना होता है। जैसे ही बटन आप दबाओगे मशीन उसके बाद अपने आप बंद हो जाता है, तब दूसरे मतदान की बारी आती है। मशीन द्वारा काम करवाना आसान है और उसके प्रयोग में मत पत्रों की जो है मत पेटियों का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। अब गिनती करना बहुत आसान और तेज होती है। कहते हैं 1999 में दिल्ली लोकसभा के कि सातों सीटों के चुनाव के लिए वोटिंग मशीन का उपयोग किया गया था और बाद में विधानसभा के चुनाव में भी इसका प्रयोग किया गया। 2004 में लोकसभा चुनाव में पूरे देश में जो है इलेक्ट्रॉनिक मशीनों का प्रयोग किया गया। सील की गई जो है मत पेटियों अथवा मशीनों को जो है समुचित सुरक्षा के बीच मतगणना केंद्र पर लगाया जाता है। जो है मतगणना जो है रिटर्निंग अधिकारी के देखरेख में तथा उम्मीदवार अथवा उसके एजेंटों की उपस्थिति में की जाती है। यदि किसी मत अथवा उसकी वैधता पर कोई संदेह हो तो रिटर्निंग अधिकारी का निर्णय अंतिम माना जाता है। जैसे ही गिनती पूरी हो जाती है तो सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को रिटर्निंग अधिकारी निर्वाचित घोषित कर दिया जाता है। अगर आपने मत भी डाला होगा तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो होती है कुछ इस प्रकार की दिखती है, जो कि बहुत सुविधाजनक बना दिया गया है और ये बनाना काफ़ी आसान भी और इस इलेक्शन कराना भी काफ़ी सरल हो गया है।
उसके पश्चात है पुण्य मतदान। यदि मतदान के सभी समय किसी मतदान केंद्र पर असामाजिक तत्व कब्जा कर लेते हैं तो चुनाव आयोग पूरे क्षेत्र में अथवा कुछ मतदान केंद्र पर पुण्य मतदान करने का आदेश भी दे सकता है। उसके पश्चात चुनाव रद्द करना। यदि किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के सही ढंग से नामांकित उम्मीदवार की नामांकन की अंतिम तिथि के बाद और मतदान शुरू होने से पूर्व मृत्यु हो जाता है तो चुनाव आयोग चुनाव रद्द करने का आदेश देता है। यह केवल चुनाव स्थगन ही नहीं होता है अतुल जो है संबंधित क्षेत्र के लिए पूरी चुनावी प्रक्रिया नामांकन से लेकर मतदान तक नए सिरे से दोहराया जाता है। दोस्तों ये चुनाव करवाने की प्रक्रिया और चुनाव में जो जो रूल रेगुलेशन अपनाई गई बहुत ही सुचारू और सुलझी हुई है, लेकिन फिर भी जो हमारे देश में बहुत सी गड़बड़ी होती रहती है जो आप आए दिन टीवी में देखते ही रहते हो, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम जाने कि कितने इंपॉर्टेंट ये सब बातें रहती है हमारे लिए। ठीक है, इसी के साथ हमारा ये टॉपिक ख़त्म हो जाता है। आगे का टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण है तो अगला टॉपिक देखना मत भूलना, जिसे और भी आपको जो है इन्फॉर्मेशन प्राप्त होगा। ठीक है, अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक है, इसमें से दो बातें काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। पहली बात यह कि दूसरे बच्चे तक भी इस वीडियो को पहुंचाना है, इसके लिए आपको जो है व्हाट्सअप स्टेटस पे इसको लगाना है। और दूसरी जो बात रहेगी वो ये रहेगी, अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो इसको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखिएगा तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त नहीं होगा। इसका कारण ये होता है कि अगर मान लीजिए कि बाद में अगर आप कोई टॉपिक आपको देखना है रिसर्च करते हो तो वो त्रिपान स्टडी सेंटर का जो है टॉपिक नहीं आएगा, वहाँ पर जो यूट्यूब में पहले से ही मौजूद है टॉपिक वो आपको नज़र आएगा। ठीक है, अगर आपको त्रिपान स्टडी सेंटर अच्छा लगता है तो सब चैनल सब्सक्राइब करने में ही आपका फ़ायदा है। और सब्सक्राइब करने के बाद क्या होगा, आपको जो है इसका होम पेज मिल जाएगा जहाँ पर त्रिपान स्टडी सेंटर के द्वारा बनाया गया हर एक वीडियो आपको नज़र आएगा। जो वीडियो आपका महत्व का है, आपके लिए ज़रूरी है, उसको सेव करके जो है आप इसको जो है अपने जो है पढ़ाई के लिए उपयोग कर सकते हो।